सो दोस्तों फेड बाइक हमारा अच्छे से फिट हो गया। सो दोस्तों फेड बाइक किस तरह से फिट होता है, अगर आप ऑनलाइन से कभी भी फेड बाइक मंगाते हैं या फिर ऑफलाइन फेड बाइक खरीदते हैं, अगर आप खुद से फेड बाइक फिट करना चाहते हैं 4 इंची टायर वाला साइकिल अच्छे से और डिटेल्स में आप लोग को स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ दिखा रहे हैं किस तरह से फिट करते हैं। तो चलिए फटाफट ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं हम एक साइकिल मैकेनिक और हमारे चैनल पर आप लोग को साइकिल रिलेटेड नॉलेजफुल वीडियो मिलता है। और हाँ दोस्तों, इसके रिलेटेड में डियर सब्सक्राइब व्यूअर्स ने भी हमें कमेंट किए थे कि आप फेड बाइक फिट करके हमें दिखाइए, तो इस पर हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। इसका मेन रीजन यह है कि हमारे पास इस तरह का साइकिल नहीं था। तो फाइनली हमें ये साइकिल मिल गया है और ये वीडियो थोड़ा सा लेट से बना रहे हैं, उसके लिए थोड़ा माफी चाहेंगे। क्या करें, आप लोग समझ ही रहे हैं कि हमारे पास साइकिल नहीं होने के लिए हम वीडियो नहीं बना पाते हैं। तो हम बहुत ही ज़्यादा कोशिश करते हैं कि आप लोग को जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड कर सके, जो कि थोड़ा सा लेट होता है लेकिन हम करने का कोशिश पूरा करते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक आप वीडियो को देख लिए, हैंडल को किस तरह से फिटिंग किए, सीट को किस तरह से फिटिंग किए। अब बारी आ जाता है चक्का को फिटिंग करना। तो चक्का फिटिंग करने से पहले दोस्तों साइकिल को इस तरह से आपको अच्छे से उलट लेना है। उलटने के बाद स्क्रैच वगैरह हैंडल में ना लगे तो कुछ कपड़ा वगैरह या फिर कोई भी सेफ्टी का सामान आपको रख देना है। उसके बाद आपको चक्का को फिट करना है। हम जैसा कि देख रहे हैं साइकिल का कोई भी रेपर जो है हटा नहीं रहे हैं, तो आपको रेपर को हटा लेना है, रिमूव कर लेना है रेपर को। हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि गोडाउन में हम साइकिल को फिट कर रहे हैं और दुकान पे बिक्री होगा तो रेपर हटा देंगे फिर सही नहीं रहेगा, देखने में अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए रेपर हम रहने देते हैं और इसी तरह से आप लोग को फिट करके दिखा रहे हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमेशा साइकिल रिलेटेड।
सो दोस्तों फेड बाइक हमारा अच्छे से फिट हो गया जैसा कि देख रहे हैं। तो इस तरह से फेड बाइक का साइकिल जो है फिट होता है। और ये पैडल हम फिट नहीं किए हैं, तो पैडल फिट करने का प्रोसेस अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो इस पर हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं। हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। उसका दोस्तों गियर का सेटिंग का अलाइनमेंट किस तरह से मिलाना है, डिस्क ब्रेक का अलाइनमेंट किस तरह से मिलाना, किस तरह से टाइट करना, इस पर हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो पहले बना चुके हैं। हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। आप एक एक वीडियो को देख करके आसानी से फुल साइकिल को अच्छी तरीके से फिटिंग कर सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ क्लियर करेंगे, हम इसमें डिस्क ब्रेक जो फिट करके आप लोग को दिखाएं, जो वायर में होता है दोस्तों, चाहे डिस्क ब्रेक का वायर हो, ब्रेक वायर हो या फिर गियर वायर हो, आपको ऑयलिंग करके जो है फिटिंग करना है। तो यहाँ पर ऑयल अवेलेबल नहीं था, इसलिए हम इसी तरह से फिट करें। फेड बाइक हमारा अच्छे से कंप्लीट हो गया, आप लोग को दिखा भी दिए। तो चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नॉलेज वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस।